नमस्कार दोस्तों, उड़द की धुली दाल बनाने का बहुत ही आसान तरीका, जो कि हम सब दाल है ये लिए हमने, तो उसको हम 3-4 बार धो लेंगे। धोने के बाद में हम इसको उबलते पानी में डाल देंगे, उसमें नमक डालेंगे। जब झाग आ जाए इसका तो झाग उतार देंगे, उसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और इसको 1 सीटी लगा देंगे। 1 सीटी में ही अच्छे से गल जाएगी। फिर हमने पैन लिया, पैन में घी गरम करा, उसमें हींग, जीरा, अदरक कसी हुई, हरी मिर्च डाली हैं, उसमें टमाटर डाल दिए हैं और इसको अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, हल्का सा गरम मसाला और थोड़ा धनिया डाल के इसको अच्छे से भून लेंगे। देखिए दाल भी अच्छे से गल गई है। आप दाना देखेंगे ना, दाल अच्छे से दाना गल गई है। इसमें ये छौंक डालेंगे, दाल चावल रोटी के साथ सर्व करेंगे और इसका पूरा मज़ा लेंगे। पसंद आए तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करते जाएँ। थैंक यू।